अरे डॉक्टर साहब, मुझे इतना खांसी आ रहा है। मैं उस दिन आपसे दवा लेकर गया था, तब भी मेरी खांसी क्यों नहीं जा रही है? देखो बेटा, अगर तुम्हारा खांसी दवा से नहीं जा रहा है तब तुम दारू पी लो, दारू। अरे अजीब डॉक्टर हो यार। अरे दारू पीने से मेरी खांसी चली जाएगी क्या? ऐसे कह रहे हो तुम? अबे दारू पीते पीते मेरी बाप की पूरी प्रॉपर्टी चली गई, सारा का सारा रुपया पैसा चला गया, खुद मेरा बाप चला गया। अबे तेरी खांसी क्यों नहीं जाएगी?